أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الليل والنهار بعظمته وميز بينهما بقدرته وجعل لكل واحد منهما حدًا محدودًا وأمدًا ممدودًا والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنت الله على أعدائهم أجمعين من ليلتنا هذه إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله عليه وسلم حضرات گرامی قدر یہ مجلس جو جناب سیدہ سلام اللہ علیہا صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد کی شہادت کے سلسلے میں برپا ہو رہی ہے یقیناً یہ بہت بڑی مصیبت تھی اور بہت سخت وقت امتحان تھا اہل بیت کے لیے اور جس کی یاد میں آج تک ذکر کا سلسلہ جاری ہے مجلس و ماتم کا سلسلہ جاری ہے اور دیکھیں ہم کیوں نہ یہ مجالس برپا کریں ہم کیوں نہ ان مجالس میں شرکت کریں ہم کیوں نہ ان مجالس کا اہتمام کریں ہم کیوں نہ ان مجالس کا انتظام کریں ہم کیوں نہ ان مجالس میں شریک ہوں ہم کیوں نہ ان مجالس میں خدمات کو انجام دیں ہم کیوں نہ ان مجالس سے منسلک ہوں اس لیے کہ ہمارا تو مقصد حیات یہی غم ہے ہم تو پیدا ہی ہوئے اسی غم کے لیے بقول شاعر کہ نہ آگ سے پانی سے نہ مٹی نہ ہوا سے ہم لوگ بنے سیدہ زہرا کی دعا سے صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد تو ان مجالس کا برپا کرنا یقیناً بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور ان میں شریک ہونا یہ بھی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے اس لیے کہ نہ ہر ایک کے حصے میں یہ دولت ہے نہ ہر ایک کے حصے میں یہ فضیلت ہے کہ وہ اس فرش مجلس تک آ سکے آئے گا وہی جو حسب کا اچھا ہوگا آئے گا وہی جو نسب کا پاک ہوگا صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ دیکھیں یہ ذکر وہ ذکر ہے کہ جس کے لیے فرشتے بے قرار رہتے ہیں مومنین بھی تڑپتے رہتے ہیں مضطرب رہتے ہیں اور جماد الاخر کا چاند عجیب چاند ہے کہ جیسے پہلے اتنی مجلسیں اس سلسلے کی نہیں ہوتی تھیں بزرگ موجود ہیں مگر جیسے جیسے ہم میں شعور عزا اور شعور مودت بڑھ رہا ہے خدا کے فضل و کرم سے مولا کی عطا ہے کہ ایک پردے سے نور چھن چھن کے آ رہا ہے اہل لکھنؤ تشریف فرمائے زبان و ادب کا شہر ہے ایک پردے سے نور چھن چھن کے آ رہا ہے اور ہمارے قلوب کو منور کر رہا ہے یہ کیفیت ہے تو ہم میں شعور کا اضافہ ہو رہا ہے آگہی کا اضافہ ہو رہا ہے اور ظاہر ہے کہ ہمارے دل تو اسی غم کی طرف اسی ذکر کی طرف ان کی محفلوں کی طرف ان کی مجلسوں کی طرف کھچے چلے آتے ہیں تو ان مجالس میں اور اس سلسلے میں بھی عزائے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ روز بروز اضافہ ہو رہا ہے یہ بہت اچھی بات ہے اور اس بار تو میں محسوس کر رہا تھا کہ جیسے ہمیں محرم کے چاند کا انتظار ہوتا ہے
इसी तरह जमादिल आखिर के चांद का भी इंतज़ार था, और जैसे मुहर्रम की पहली शब से हमारे कैफियात बदल जाते हैं, तासुरात बदल जाते हैं, इसी तरह जमादिल आखिर का चांद देख के भी हमने लिबास को तब्दील कर लिया। हम से मुराद हम सब लोग, सब मिल्लत शिया, और खुदा करे कि हम कुछ हद तक थोड़ा बहुत सही इस गम का इदराक कर सकें, इसलिए कि मुकम्मल मारिफत तो सिवाय मासूम के किसी को हो नहीं सकती। तो बहरहाल इन मजालिस का सिलसिला जारी है, जिस आए मजीदा की तिलावत का मैंने शरफ़ हासिल किया है, सब जानते हैं, जाहिर है कि हर शब जुमा और बहुत सी जगहों पर रोज़ ये सिलसिला जारी रहता है कि लोग हदीस किसा की तिलावत करते हैं, और तकरीबन सभी को, चाहे वो कमसिन हो, चाहे बहुत छोटे हों, चाहे नौजवान हो, सबको ये आयत ज़बानी याद है, सबके विरद ज़बाँ है ये आयत। और ये आयत अज़ीज़ान मोहतरम अकेली वो आयत है, सिर्फ अकेली ये काफ़ी है दुश्मनान अहले बैत का नातिका बंद करने के लिए। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। अकेली ये आयत काफी है। देखिए इसमें क्या इरशाद हो रहा है, इन्नमा युरीदुल्लाहु, इन्नमा क्या है, अपने नौजवान दोस्तों के लिए अर्ज कर दूं कि इन्नमा एक कलमे हस्र है, जो लफ्ज इन्नमा है यहां पे कलमे हस्र की तरह इस्तेमाल हुआ है, यानी इसके माने ये होते हैं कि सिवाय इसके कुछ नहीं है। और फिर बाद वाली आयत आती है, बाद वाली बात आती है, इस आयत में इसी तरह इस्तेमाल हुआ है। जैसे मैं किसी साहब से कहूँ, अभी ये गुलशन हयात की जो ताज़ा ताज़ा फूल थे, हमारे छोटे छोटे बच्चे जो पेशखानी कर रहे थे, इनमें से मैं किसी से कहूँ कि इन्नमा अंतश शायर, तो मकसद ये होगा कि आप कुछ नहीं हैं सिवाय इसके कि शायर हैं। मैं किसी से कहूँ कि इन्नमा अंतल खतीब, तो मकसद ये होगा कि आप कुछ नहीं है सिवाय इसके कि खतीब हैं, मकसद ये है। अब देखिए, मैंने अपने तई कुछ हद तक लफ्ज़ कलमे इन्नमा की वजाहत का शरफ हासिल किया। अब देखिए का क्या कह रहा है परवरदिगार आलम, इन्नमा युरीदुल्लाहु। अब देखिए दूसरा लफ्ज़ आ गया, जो लफ्ज़ है इरादा, आप बताइए किसका इरादा है, अल्लाह का इरादा है, जो फाइल हकीकी है, हर चीज़ का खालिक अल्लाह, हर चीज़ का मालिक अल्लाह, वो इरादा कर रहा है। अच्छा, हमने इरादा किया था कि हम कहीं जाएंगे, बतौर मिसाल ठीक 8 बजे वहाँ पहुँच जाएंगे, रास्ते में ट्रैफिक जाम मिल गया हमें, यानी बहुत से तो वो इलाके हैं कि जहाँ अगर ट्रैफिक जाम ना हो तो ताज्जुब की बात है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। रास्ते का जैम में मुब्तला होना ये तो एक आम बात है, अगर रास्ता खुला हुआ है तो लोगों को ताज्जुब होगा कि अरे भाई खैरियत, आज ये पतली पतली सड़कें जो हैं, यहाँ जो एक इज्तिहाम हुआ करता था, एक जमे गफीर हुआ करता था, वो कहाँ गया। तो देखिए, हम अपने इरादे में हैं मजबूर, हमने कुछ सोचा कि हम कहीं जाएंगे, मालूम ऐसी बारिश होने लगी, वो भी ठंडक के मौसम की बारिश, आपको कल रात की याद तो नहीं आ गई, जैसे किस तरह, जिस तरह से कल बारिश हो रही थी, भाई याद आ जाएगी तो हमारे नौजवानों को ठंडक लगने लगेगी, इसीलिए मैंने पूछा, वो भी ठंडक की बारिश, हमने इरादे को मुलतवी किया इसलिए कि हम मजबूर हैं। अच्छा, वहां क्या मामला है, वह हुआ अला कुल्ल शयइन कदीर, वो जो परवरदिगार आलम है हर शय पे पूरी पूरी कुदरत रखता है, भाई वो चाहे कुछ भी कर ले, अरे उसको छोड़िए, जो उसका नुमाइंदा हो उसकी कुदरत ऐसी है कि 2 उंगलियों पर दर खैबर उठा देता है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। गौर करने की बात है। तो इरादा किसका है कि अहले बैत को पाक रखेगा, इरादा है खालिक हकीकी का, परवरदिगार आलम का, जो कुरान हमें बता रहा है कि जो हर शय पर पूरी पूरी कुदरत रखता है, लफ्जों को बदल के कहा जाए कि कंप्लीट कंट्रोल रखता है,
यानी उसके इरादे में जरा भी तगय्युर नहीं होता, जैसे हमारे इरादे में होता है, जरा भी तबद्दुल नहीं होता, जरा सी भी तब्दीली नहीं होती, वो जो चाहता है कर देता है। कुन फयकुन, कहा कायनात बन गई, पूरी ये कायनात की रौनकें जो हमारे सामने हैं ये बन गई, उसने सिर्फ लफ्ज कुन का इस्तेमाल किया। और इस्तेमाल किया ये भी हम उलमाए तफसीर बयान करते हैं कि ये भी हम इफाम और तफहीम के लिए, समझने और समझाने के लिए कह रहे हैं, यानी ऐसा नहीं है कि उसके नातिके में ये लफ्ज आया नहीं, बस उसने इरादा कर लिया। उसका इरादा है सबसे मजबूत इरादा, उसका इरादा है सबसे पुख्ता इरादा, वो जो चाहे कर ले, उसने इरादा किया। अच्छा अब यहां पे ठहर के एक बात और समझ ले, हमारे नौजवान बुजुर्ग तो मुझसे बेहतर जानते हैं कि देखिए जो उसका इरादा होता है वो ऐसा नहीं है कि जैसे आज ये जनवरी की 7वीं तारीख है, हमने आज को ही इरादा किया इसलिए कि हमारे जहन में आज आया। उसकी जात है कदीम, उसकी जात है कदीम, तो उसका इरादा भी है कदीम। भाई आप एक दुआ में जो शबाए कद्र में एक दुआ पढ़ी जाती है, दुआए जोशन कबीर, उसमें जुमले आते हैं ना, या अव्वलल अव्वलीन या आखिरल आखिरीन, तो वो तो अव्वलुल अव्वलीन है, तो जब वो अव्वल है तो उसका इरादा भी अव्वल है। उसने जब से मोहम्मद वाले मोहम्मद को खल्क किया तब से पाक खल्क किया। सलावात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद, जब से खल्क किया तब से पाक खल्क किया। देखिए कोई ये ना समझे कि अल्लाह ने पाक किया तो माशाल्लाह किसी के जहन में आए कि भाई किसी कैफियत से गुजरने के बाद पाक हुए, नहीं ऐसा नहीं है। जब से उसके इरादे में ये बात आई कि हम इन्हें खल्क कर रहे हैं तब से उसने इन्हें पाक पैदा किया, तो आप किसी नापाक से इनका मुकाबला कैसा, भाई किसी नजिस से इनका मुकाबला हो कैसे सकता है। अब मुझे एक शेर याद आ गया, अब क्या करूं, आप हजरात की दुआओं के तुफैल मिंबर पे आता हूं तो शेर याद आते हैं, इसलिए कि मैं शेरों का तस्किरा करता हूं। नबी के बाद बिला फसल हैं अली मौला, नबी के बाद बिला फसल हैं अली मौला, नहीं है बीच में कोई नजासतों की लकीर। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। तो ये उसका इरादा है जो मुकम्मल है, ये उसका इरादा है जो हर तरह से मुकम्मल है। अब कौन सा लफ्ज आया, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा, अब बात आई इज़हाब रिज्स की, यानी रिज्स को दूर करने की। अच्छा दूर है तो इतनी दूर है, देखिए कोई ये ना समझे हजरत मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में कोई ये ना समझे कि कोई रिज्स इधर उधर आ जाएगा तो पाक हो जाएगा, इसलिए कि हमने दस्तूर ये देखा है कि जो नजिस होता है वो अर्श आला पे भी पहुंच जाता है तब भी नजिस रहता है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। हर शख्स मौके पे खुलता है, हर शख्स जब एक खास मौका आता है तब उसकी वजाहत होती है कि उसकी दिली कैफियत क्या है। लोग कहते हैं ना कि अगर इतने खराब थे इतने बुरे थे तो बज़्म-ए रसूल में कर क्या रहे थे। अरे बज़्म-ए रसूल छोड़िए, वो तो सुफूफ़े मलाइका में चला गया। कौन? शैतान, इबलीस, वो सुफूफ़े मलाइका में चला गया, मलाइका की सफ़ों में चला गया। भाई नजासत उसकी खुली कहाँ, तवज्जुहात मबज़ूल रहे, उसकी नजासत खुली कहाँ। उसकी नजासत खुली जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत का ऐलान हुआ तो रोज़े अव्वल से ये दस्तूर बन गया, रोज़े अव्वल से ये दस्तूर कायम हो गया कि जब भी किसी पाक सच्ची खिलाफत का ऐलान होता है शैतान खुल जाता है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, इजमालन इशारे करके आगे बढ़ूंगा।
तो ये है इज़हाब रिज्स की मंजिल। अच्छा, रिज्स जो है, नजासत जो है, इसकी तफसील भी समझने के काबिल है। ये हम जो आम नजासतें समझते हैं, ये सिर्फ इनसे मुराद वो आम नजासतें नहीं है कि जिनके पास हमें आलम अजसाम में पाक होने की ज़रूरत है। नहीं, रिज्स के भी जो अकसाम हैं, जो उसकी कैफियतें हैं, वो बड़ी मुख्तलिफ हैं। अच्छा, जब हम कमाल की बात कर रहे हैं, भाई हम किसी को नबी मान रहे हैं, किसी को इमाम मान रहे हैं, और वो भी कैसा नबी मान रहे हैं कि जो खुद इमामुल अंबिया हो, जो फखरे अंबिया हो, जो सरदारे अंबिया हो। इमाम किसको मान रहे हैं कि जो सैयदुल औसिया हो, और एहतराम किस बीबी का कर रहे हैं जो सैयदा निसाइल आलमीन है, और किन इमामों के वसीले से दुआ मांग रहे हैं, वो दो इमाम जो सैयदा शबाब अहल जन्ना है, यानी इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। जब हम ऐसी सरदारी की बात कर रहे हैं तो वहां किसी नक्स की या किसी ऐप की या किसी कजी की कोई गुंजाइश ही नहीं है, भाई कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि वो मासूम है। वहां किसी नक्स की, किसी नजासत की, किसी ऐप की गुंजाइश नहीं है। अब जरा नजासत की किस्मों पर गौर करिए। बुजदिली, ये भी नजासत है। बुजदिली, भाई अजीब रुख मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, बात जरा मुश्किल है, मैं इसका इकरार भी कर रहा हूं, मगर आपकी समातों पे मुझे पूरा भरोसा है। इसलिए कि बात को अगर आप ना समझेंगे तो समझेगा कौन? भाई लखनऊ जैसा कोई दूसरा शहर तो अब आबाद नहीं हो सकता। उर्दू आजादारी के हवाले से कि यहां जिन जिन रियायतों को लोग समझते हैं वो दूसरी जगह बड़ी वजाहत की जरूरत होती है, और जाहिर सी बात है कि समझदार के लिए तो फकत, हाँ तो बस सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो ये कैफियत है कि बुजदिली एक नजासत है। इसका जवाब कैसे होगा? शजाअत से। अच्छा, कंजूस होना, बखील होना, ये भी एक नजासत है। इसका जवाब कैसे होगा? सखावत से। इसके मुकाबले में जो सखावत है, ये एक बहुत बड़ी सिफत है। अब कोई रश्क कर रहा है, कोई हसद कर रहा है, इसके मुकाबले में फख्र करना, शुक्र करना, ये तहारत है। अब ये बात मैं जो इतनी तमहीद कायम कर रहा हूं, ये किस लिए? देखिए, आज हमें उस जात का जिक्र करना है, जनाब सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा। ऐ सय्यदा, तेरी पाकिजगी को मेरा सलाम, तेरा ख्याल भी आया तहारते लेकर। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए, बचपन में रसूल को एक ताना दिया गया कि आप मख्तून नस्ल हैं, आपकी जो नस्ल है वो मुनकता हो गई है। तफसील आप जानते हैं, बस इशारा करके आगे बढ़ूंगा। तो वो रसूल के जिन्होंने तबलीग के सिलसिले में तरह तरह की जहमतें उठाई, वो हमारे शहर की एक अंजुमन है, अंजुमन शाह इंसो जां, वो एक मिसरा पढ़ती है बुजुर्ग, उसको ज़रूर उसको जानते हैं, इसलिए कि बारहा उस मिसरे को सुना कि सख्तियां झेली हैं इस्लाम को फैलाने में। अंजुमन शाह इंसो जां, जो रस्सी बटा की अंजुमन है, उसके नौहे का एक मिसरा है कि सख्तियां झेली हैं इस्लाम को फैलाने में। रसूल ने बहुत मेहनत से इस्लाम को फैलाया और इब्तिदा से तमाम तर अज़ियतें रसूल को मिली। और लोगों ने जब ये बात कही कि आप अबतर हैं, माज़ल्लाह आपकी जो नस्ल है वो मुनक़ता हो गई है, रसूल की आंखों में आंसू आ गए। अब आप गौर करिए, कोई मामूली बात है कि कभी रसूल ने शिकायत नहीं की, कभी रसूल आप दीदा नहीं हुए, क्या क्या मसाइब रसूल ने नहीं बर्दाश्त किए, मगर जब ये बात कही गई कि आपकी नस्ल मुनक़ता हो गई। अच्छा, जवाब दिया गया है, ताना दिया गया है रसूल को, जवाब आएगा उधर से, कहा मेरे हबीब तू आप दीदा ना होना, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ले लरब्बिका वनहर इन्ना शानेका हुवल अबतर। मेरे हबीब तू घबराना नहीं, तेरा दुश्मन अबतर है। देखिए, जो रसूल का दुश्मन है उसकी नस्ल का आज पता नहीं है, उसके ठिकानों का आज पता नहीं है, आज वो भेस बदल बदल के आ रहा है, आज वो कोई जी बन के आ रहा है।
किताब रट के आ रहा है। कहा था ना उसके बुजुर्गों ने कि किताब काफी है, तो आज वो जी बन के आ रहा है। कौन सा जी बन के आ रहा है? ये 4G जनरेशन है, बेहतर जानती है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। आज उसको भेष बदलने की जरूरत है। आज वो डायरेक्ट ये कह नहीं सकता, बराह रास्त ये कह नहीं सकता कि दुश्मन रसूल है। आज उसको अपना लिबादा बदल के आना पड़ रहा है। शैतान भी तो लिबादे बदल बदल के जगह जगह जाता था, मगर उसकी नस्ल मुनकता है। और ये फैज है रसूल की बेटी का कि नस्ल रसूल दुनिया में किसी की नस्ल आपको कहीं मिले ना मिले, दुनिया के हर कोने में आपको नस्ल रसूल जरूर मिलेगी। भाई कोई आपको हसनी भी मिलेगा, कोई हुसैनी भी मिलेगा, कोई आबिदी भी मिलेगा, कोई बाकरी भी मिलेगा, कोई जाफरी भी मिलेगा, कोई मूसवी भी मिलेगा, कोई रिजवी भी मिलेगा, कोई तकवी भी मिलेगा, कोई नकवी भी मिलेगा। रसूल की नस्ल पूरी दुनिया में फैली हुई है। और विर्द जबान क्या है? या अली या अली या अली। देखिए इस नस्ल की पहचान बन गई है कि नस्ल जहां होती है मौला मुश्किल कुशा अली इब्ने अबी तालिब को पुकारती जरूर है। भाई बचपन में जरा सी लफ्जिश होती है, मां बच्चे को सिखाती है कि कहो या अली। न जाने कब मेरी मां ने मुझे सिखाया था, अरे अली के नाम का अब तक मजा जबान में है। सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। नौजवानों से गुजारिश है कि जो अंदर आ सके तो थोड़ी जगह है आ जाए, ताकि बाद में आने वालों को जहमत ना हो। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। तो ये बात है अज़ीज़ान मोहतरम, बचपन से देखिए जब रसूल को तकलीफें दी जाती थी तो जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का सीन बहुत कम था। इस तरह के हमें वाकयात मिलते हैं कि रसूल घर आए, बैतुश शरफ तशरीफ लाए तो पैर जख्मी हैं, रसूल के पैर जख्मी हैं, किसी ने कांटे बिछाए, किसी ने पत्थर मारे तो रसूल के पैर जख्मी हैं। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने चंद पत्तियां मंगवाईं, उससे एक लेप तैयार किया और अपने बाबा के पैरों में लगाया। देखिए बेटी रहमत है, मगर जनाब सैयदा वो बेटी हैं जो रहमतुल लिल आलमीन के लिए भी रहमत है। ये कैफियत है। और उस लेप को लगाया और रसूल फिर उठ खड़े हुए। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का सीन बहुत कम है। कहने लगी बाबा अभी तो आए हैं, अभी तो आपके पैर जख्मी हैं, ये फिर कहाँ चल दिए? कहा बेटी तेरी इस खिदमत ने मेरे अंदर जोश तबलीग को पैदा कर दिया। आप जुमलों पे गौर करिए, रसूल फिर तबलीग करने को जा रहे हैं। अच्छा दुश्मनों ने किस किस अंदाज से दुश्मनी नहीं निभाई है, ये बुजुर्ग बैठे हैं, तारीख से वाकिफ है, ये जानते हैं। रसूल सजदे में एक शख्स ये चाहता है कि एक बहुत वजनी पत्थर रसूल की पुश्त पे ला के रख दे। देखिए आप कैसे कैसे इरादे थे। देखिए दो तरह के आपको मुसलमान मिलेंगे तारीख में, बकौल वालिद मोहतरम के दो तरह के मुसलमान आपको तारीख में मिलेंगे। एक वो मुसलमान जो हालात के मुसलमान हैं, एक वो मुसलमान जो नजरियात और ख्यालात के मुसलमान हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। तो ये कैफियत है अज़ीज़ान मोहतरम। वो शख्स चाहता है कि उस वजनी पत्थर को पुश्ते अक़दसे रिसालत माब पे रख दे। और जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का सीन बहुत कम है, बहुत कम सीन है। मगर अगर एक मरतबा जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा उस शख्स के पास गईं, अपनी शहजादी का जुमला देखिए क्या फरमाती हैं। अब वही बात है अज़ीज़ान मोहतरम के, बात हम मिंबर से बयान कर दें और किसी साहब को कुछ अगर याद आ जाए तो हम क्या करें? भाई ये हमारी गलती तो है नहीं। भाई किसी साहब को अगर किसी बात से
कोई चीज याद आ जाए तो हम क्या करें। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा उस शख्स के पास पहुंची जो चाहता था कि पूछते रसूल पे पत्थर रख दे, एक मर्तबा उसकी तरफ देख के कहने लगी कि अरे मेरी माँ के नौकर, सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, बुलंद सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए बहुत देर नहीं अर्ज करूंगा, मगर जाहिर है कि बाज़ अफराद बहुत दूर दूर से तशरीफ लाए हैं और टेक्नोलॉजी का ये भी एक फायदा है आजकल कि कोई कहीं से भी जो है मजलिस सुन सकता है, कोई दूर दराज है। आप लोग तो माशाल्लाह शियों के गढ़ में रह रहे हैं और ये गढ़ ऐसा गढ़ है कि जहां अक्सर बदअकीदा अफराद गढ़ों में नजर आते हैं, यहां की तो बात ही अलग है। अच्छा, जो शिया महल्ला है उसकी, जो शिया सोसाइटी है, कॉलोनी है, उसकी पहचान ही यही है कि जो ये तारीखें आती हैं तो चारों तरफ जो है सिया परचम दिखाई देते हैं, नौहों की आवाज़ जैसे अभी करीब से आ रही थी। जब ये तारीख होती है तो सिया परचम दिखाई जाते हैं, जब वो तारीख होती है तो सुर्ख परचम होते हैं। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। देखिए मैंने सिर्फ ये और वो कहा है, अब कोई साहब इस पर ना बुरा मान जाए। खैर बहरहाल, तो मकसद ये है कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बचपन से वो कैफियत है, वो कैफियत है अज़ीज़ाने मोहतरम जो बयान नहीं की जा सकती। अच्छा, उस बीबी के कोई फजाइल पढ़े तो पढ़े कैसे, इसलिए कि उसके तहारत की गवाही आए तथीर दे रही है, उसके हक की गवाही व आते जल कुर्बा हकहू दे रही है, और उसके खानदान से मवद्दत की गवाही आए मवद्दत दे रही है। कुल ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। कुरान जगह जगह कसीदे खानी कर रहा है, कुरान जगह जगह मनकबत पढ़ रहा है, तो अब उसके फजाइल कोई पढ़े तो कोई कैसे पढ़े। देखिए उनका क्या ओहदा था, क्या मर्तबा था, क्या फजीलत थी, क्या बात थी, क्या कैफियत थी, ये तो मैं नहीं बयान कर सकता, इसलिए कि उनके फजाइल पढ़ने के लिए कम अज कम कौसर से धुली हुई जबान हो। भाई उनके फजाइल हम कहां पढ़ सकते हैं, हमारी कहां हैसियत, हमारे कहां बस में, और ना मैं उनका कोई ओहदा, कोई मर्तबा, उनकी मंजिलत, उनकी फजीलत बयान कर सकता हूं। हाँ, मैं एक बात जरूर जानता हूं कि जब वो बज़्म में तशरीफ लाती थी तो वो जो कायनात का सबसे बड़ा रसूल था अपनी जगह पर बैठ नहीं जाता था, पैर ताजीम खड़ा हो जाता था। वो जो फखरे अंबिया था, वो जो तमाम नबियों का सरदार था, वो बैठा नहीं रहता था अपनी जगह पर, पाए ताजीम सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा रसूल अपनी जगह से बुलंद हो रहे हैं। इस बात को मैंने पढ़ लिया, आप हजरात ने समाअत फरमा लिया, इसके दूसरे रुख पे आपने गौर किया कि रसूल पाए ताजीम उठ रहे हैं, तो खाली रसूल नहीं उठ रहे, आदम भी उठ रहे हैं, नूह भी उठ रहे हैं, यहया भी उठ रहे हैं, जकरिया भी उठ रहे हैं, ईसा भी उठ रहे हैं, मरियम भी उठ रही हैं, मूसा भी उठ रहे हैं, इस्माइल भी उठ रहे हैं, इब्राहिम भी उठ रहे हैं, याकूब भी उठ रहे हैं, यूसुफ भी उठ रहे हैं, इंजील भी उठ रही है, तौरात भी उठ रही है, जुबूर भी उठ रहा है, कुरान भी पढ़े ताज़ीम उठ रहा, सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अच्छा, हमें जब कोई परेशानी होती है, कोई तकलीफ होती है, तो यही तो वो बीबी है कि जिनकी कहानी का हमें सहारा है। भाई घरों में जो ख्वातीन है, कोई भी मसला दरपेश हुआ और उन्होंने कहा जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की कहानी मान लो, होता है कि नहीं है हर घर में। अब इस पर भी बाज याराने नुक्तादान को एतराज हो रहा है, अब जो नई नई हवाएं चल रही हैं, अब जो एक मॉडर्न होने की जिसे कह लिए दौड़ लगी हुई है,
उनको लोगों को एतराज़ हो रहा है कि ये जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की कहानी कहाँ से आ गई। अरे वहीं से आई है जहाँ हजरत यूसुफ का किस्सा आया है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये बात है, तो हमें जो भी मुश्किल होती है तो हम इन्हीं के बाबा से मांगते हैं, इन्हीं के शौहर से मांगते हैं, इन्हीं के बेटों से मांगते हैं। देखिए, अपने नौजवानों के लिए एक बात अर्ज कर दूं और गुफ्तगू अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है कि दो अजीम तरीन सिलसिले शुरू हुए कायनात में, जिनमें दो अजीम तरीन बीबियां हुई। पहला सिलसिला वो सिलसिला था जो किससे शुरू हुआ, वो जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से शुरू हुआ, और वो सिलसिला बढ़ते बढ़ते वो आके हज़रत जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा तक आके ख़त्म हुआ। उस सिलसिला जनाब इसहाक़ से होता हुआ, जनाब याकूब से होता हुआ, जनाब यूसुफ से होता हुआ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात पे ख़त्म हुआ। एक सिलसिला ये सिलसिला था। एक सिलसिला वो था कि जो जनाब इस्माइल की नस्ल से शुरू हुआ। जनाब इब्राहिम के दो बेटे हैं, जनाब इस्माइल और जनाब इसहाक। इन दोनों नस्लों में दो ख़वातीन हमें मिलती हैं, एक जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा हैं और एक जनाब सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा हैं। अब एक जगह पे सिलसिला आके रुक गया, इसलिए कि हज़रत ईसा के बाद वो सिलसिला ख़त्म हो गया। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है कहाँ? चरखे चहारुम पे, चौथे आसमान पे। और ये सिलसिला जो जनाब सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा की नस्ल से जारी व सारी रहा, इसकी अजीब बात है, ये सिलसिला वो सिलसिला है कि जो सूरह कौसर की तस्वीरी तफसीर है। वे भी इतनी रात नहीं हुई है कि मेरी बात मेरे नौजवान दोस्त समझ ना सकें। तस्वीरी तफसीर है, चलती फिरती तस्वीर है। क्या कहा गया था? इन्ना आतैनाक कल कौसर। यही तो कहा था ना दुश्मनों ने कि आपकी नस्ल मुनक़ता हो जाएगी, तो खुदावंदे आलम ने ऐसा इंतज़ाम कर दिया कि नस्ल मुस्तफ़ा को कयाम कयामत के लिए कायम कर दिया। कायम भी कर दिया, हुक्म रब से दायम भी कर दिया। देखिए, सबकी नस्लें मिट जाएंगी, ये नस्ल नहीं मिटेगी, ये सुबह कयामत तक ये नस्ल जाएगी और इनका जिक्र होता रहेगा। तो हम तो इनकी कहानी से मांग लेते हैं, इनके बेटों से मांग लेते हैं और हमें इनके बेटों से मिलता है। देखिए, भीड़ वहीं जाती है, साइल वहीं जाते हैं कि जहाँ से कुछ मिलता है। और जनाब सय्यदा सलामुल्लाह अलैहा की कहानी का फजल क्या है, उसके बरकात क्या है, ये हम सब आप सब जानते हैं। बीबियां जो इस कहानी को पढ़ती हैं, अपने मन्नतों को बढ़ाती हैं, तो उनको मिलता है, तभी वो इस कहानी से रुजू करती हैं। अब देखिए इसमें हुआ क्या था, बस यहाँ से अपनी गुफ्तगू को मैं तमाम कर रहा हूँ। जाहिर है कि तारीख ऐसी है कि कुछ देर मसाइब भी अर्ज करना है। अब देखिए इसमें, इस वाकये में हुआ क्या था। एक यहूदी था जो रसूल के पास आया और आन के कहने लगा कि या रसूल अल्लाह, मेरी बेटी की शादी है, मैं चाहता हूं कि आपकी बेटी, आप गौर फरमा रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आपकी बेटी मेरे घर आ जाए ताकि मेरी इज्जत अफजाई हो जाए। देखिए, गैरों का ये आलम है, और जो नाम निहाद हैं, मैं अपना क्यों कहूं, को अपना क्यों, कौन से उन्होंने अपनापन दिखाया है। अच्छा, ये भी है कि हमारे यहाँ बाज़ अफराद आँखों पे बहुत दबीज पट्टियाँ मान लेते हैं, बहुत मोटी मोटी पट्टियाँ मान लेते हैं कि अरे साहब, हमारा फला कौम से बिरादराना ताल्लुक़ है। बिरादराना ताल्लुक़ वालू कुछ नहीं होता है, बिरादराना ताल्लुक़ होता तो घर पे आग न लेके आते। गौर फरमा रहे, ये दुनिया मफादात की दुनिया है और उनका इस्लाम इस्लाम है भी नहीं, वो कुफ्र है, महज कुफ्र है। अभी अर्ज़ करूँगा, सराहतन कुफ्र है वो, इस्लाम इस्लाम नहीं है, आप गौर कर रहे हैं। तो उसने कहा कि मैं चाहता हूं कि आपकी बेटी मेरे घर आ जाए। तो कहा कि अली से कहो,
इसलिए कि शौहर की इजाजत जरूरी है। देखिए वहीं से एक दस्तूर कायम हो गया कि जौजा घर से निकले तो शौहर की इजाजत से निकले। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, आइए आइए तो सलावात पढ़े मोहम्मद मोहम्मद। आप गौर कर रहे हैं तो ये कैफियत हुई अजीजा ने मोहतरम, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा गईं और घर में इतना नूर फैल गया, इतना नूर साते हुआ। आप पूरा वाकया जानते हैं, पूरा वाकया आपके इल्म में कि तमाम औरतें बेहोश हो गईं और वो दुल्हन मर गई। अच्छा, जो मर गया वो तो समझ लीजिए कि मर गया, अब तो किसी के बस में नहीं है उसको जिंदा करना। भाई मैं किसी की बात कर रहा हूं, हर किसी की बात नहीं कर रहा हूं। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। चलिए हमारे नौजवान बोले तो सही, एक और सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप गौर कर रहे हैं, किसी की दुनिया में इतनी हैसियत नहीं है और किसी का वो इख्तियार नहीं है कि जो मर गया हो उसे जिंदा कर दे। बगर देखिए जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की तबलीग देखिए, फौरन वुजू का पानी मंगवाया, वुजू का पानी मंगवा के वुजू की तबलीग की, दो रकत नमाज पढ़ी, दो रकत नमाज पढ़ के नमाज की तबलीग की और दरगाह इलाही में हाथों को बुलंद कर दिया। कहा पालने वाले मैं तेरे महबूब की बेटी हूं, अगर ये दुल्हन जिंदा ना हुई, अगर ये दुल्हन जिंदा ना हुई तो लोग इल्जाम मेरे ऊपर रखेंगे। गौर करने की बात है। अच्छा, वो दुल्हन जिंदा हुई और दुल्हन जिंदा हुई तो कलेमा पढ़ती हुई जिंदा हुई। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब यहां पे फिर अपने वालिदे मोहतरम की बात करूंगा। वो इस मकाम पे फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से लेके, नूह अलैहिस्सलाम से लेके, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेके, इस्माइल अलैहिस्सलाम से लेके हमारे और आपके आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा समय जितने भी अंबिया गुजरे, भाई जितने भी अंबिया गुजरे हैं सबने जिंदगी में तबलीग की। और सैयदा उस मुबल्लिगा का नाम है कि जिसने जिंदगी की वादी में भी तबलीग की, मौत की वादी में भी तबलीग की। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो आप गौर फरमा रहे हैं, ये तबलीग का अंदाज है। और देखिए बस मैं गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूं। देखिए हालात और वाकयात बदल रहे थे, ये जो ऐलान गदीर हुआ था तो लोगों के दिलों पर, दिल भी मैं गलत कह रहा हूं, तकरीर में दौरान तकरीर मेरे मुंह से दिल निकल गया। अच्छा, बाज हमारे अफराद कहते हैं कि ऐसी बात ना कहिए कि जिससे किसी की दिल आजारी हो। लखनऊ में बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं और माशाल्लाह अहले तशय्यो का भी एक हॉस्पिटल है, एरा हॉस्पिटल, जो अब यूनिवर्सिटी बन गया है। इसके अलावा पीजीआई है और उसके अलावा हमारा मेडिकल कॉलेज जो अब यूनिवर्सिटी हो गया है। इसके अलावा मुख्तलिफ जो है वो पैथोलॉजी भी आपको मिलेंगी, डायग्नोस्टिक सेंटर मिलेंगे, मुख्तलिफ मिलेंगे। जरा सा कहीं ये जांच करवा ली जाए कि दुश्मनान अली के पास दिल भी है। अरे दिल होगा तभी तो दिल आजारी होगी, और दिल होता तो उसमें हुब अहले बैत भी होता। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। दिल होगा तभी तो दिल आजारी होगी, और दिल एक जर्फ है और उस जर्फ का काम यह है कि अपने अंदर हुब्बे अली को समाए, वरना तो एक पत्थर का टुकड़ा है। गौर फरमा रहे हैं आप,
और कुरान इशारे भी कर रहा है कि जिसने समझा नहीं, जिसमें फहम बलीग नहीं है, जिसमें अक्ल सलीम भी नहीं है, वो जानवर है, बल्कि जानवरों से भी बदतर है। और गुमराही और गलियों में जमात लेके फिरना उसका मुकद्दर है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो ये कैफियत है अज़ीज़ान मोहतरम। तो एक बात मैं अर्ज कर रहा था, ज़िमनन बात आ गई, तो दिल विल तो नहीं है, जरा भी दिल नहीं है। दिल अगर होता तो कैफियत दूसरे होते, हालात दूसरे होते, इस दर की अजमत को लोग समझते। खैर नहीं समझा, ये भी उनका मुकद्दर था। इसलिए कि इस जिक्र को समझने के लिए नस्ल की कैद है, हसब की कैद है, नसब की कैद है। हर शख्स जो है वो इनके करीब आ नहीं सकता, इसलिए कि अल्लाह ने तो पहरा लगा दिया कि इन नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबानकुम अर्रिज़्सा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। और उनको पाक करता है जो पाक करने का हक है, और हक यही है कि अहले बैत पाक हैं हर तरह की बुराई से। तो मैं अर्ज कर रहा था कि दिलों में यह बात थी कि ऐलान कर दिया रसूल ने, अब तो वहां गदीर के चौराहे पे फंस गए थे, गदीर के चौराहे पे तो ये फंस गए थे। मैंने सुना है कि शायद इस महल्ले में कहीं कोई गदीरी चौराहा भी है, आप बेहतर उसकी तस्दीक करेंगे। और होना तो शियों के महल्ले में गदीरी चौराहा नहीं होगा तो क्या सकीफाई तिराहा होगा? सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। बिल्कुल सामने की बात है, गदीरी चौराहा तो शियों के इलाके में होएगा ही, ये तो बिल्कुल सीधी सीधी बात है। खैर तो अब गदीर में तो सब फंस गए थे, वहां क्या करते, मजबूरन बखिन बखिन भी कहना पड़ा था। अरे मजबूरी क्या ना कहलवाए, हमारे मुल्क में तो एक मुहावरा है कि मजबूरी का नाम। खैर अलग की बात है वो, मगर ये कि बहरहाल मजबूरी में तो उस वक्त फंस गए थे, अब तो कुछ ना कुछ तो कहना ही था, जो भी याद आ गया कह दिया। मगर देखिए दिलों में अरमान कैसे थे, बस आखिरी बात, तो मैंने आपकी ज़हमत को तमाम किया। एक रिवायत मिलती है कि रसूल का जब आखिरी वक्त था, ये सब हालात आए कहाँ से, हम खुसूसन नौजवानों के लिए बहुत तवज्जो तलब बात है, तवज्जो करें कि ये बात है क्या। तो सबके दिलों में क्या बात थी कि जब रसूल का आखिरी वक्त आया तो सिवाय मौला अली अलैहिस्सलाम के कोई करीब नहीं था। तो एक मुसम्मात थी और उनके साथ एक और मुसम्मात थी, खातून थी, दो ऐसी औरतें थीं जो रसूल के घर में मौजूद थीं। तो अब उनका क्या मसला है, रिवायत के जुमलों पे गौर कीजिएगा कि आखिरी वक्त रसूल ने मौलाए कायनात को बुलवाया और मौलाए कायनात घर से कहीं किसी काम के लिए तशरीफ ले गए थे, तो रसूल ने मौला अली अलैहिस्सलाम का इंतज़ार किया। तो अब एक खातून जो थी वो कहने लगी कि काश हमारे वाली साहब को बुलाते, और दूसरी खातून के मुंह से ये जुमला निकला कि काश हमारे वाली साहब को बुलाते। आप गौर कर रहे हैं, अब ये कौन दोनों खवातीन थी ये आप बुजुर्गों से पूछ लीजिएगा। बुजुर्गों के मजलिस में होने का यही फायदा है कि नौजवान जिस बात को ना समझ पाए या ना फॉलो कर पाए तो बुजुर्गों से पूछ लें, वो बता देंगे। वो कहने लगी कि काश हमारे वाली साहब को बुलाते। अब वो समझने लगी, वो कहने लगी कि काश हमारे वाली साहब को बुलाते। ये था दिलों में, ये माजरा था दिलों में कि वो। अब एक बात और आपको याद दिला दूं कि जब फतेह मक्का के वक्त रसूल के अम्मे मोहतरम जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से अबू सुफियान की गुफ्तगु हो गई, हो रही थी। अबू सुफियान नौजवान हमारे समझ गए ना, जो यजीद के बाप का भी बाप था, उससे गुफ्तगू हो रही थी। तो उस वक्त उसने क्या कहा था कि तुम्हारे भतीजे ने, यानी रसूल को कहा, जनाब अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब से, रसूल के चचा से कहा कि तुम्हारे भतीजे ने तो बहुत बड़ी हुकूमत इकट्ठा कर ली। तो जनाब अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ने उससे कहा कि तू जिसे हुकूमत समझ रहा है वो हुकूमत नहीं है, नबुवत है। देखिए इन नज़रियों का फ़र्क है। यही बात चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम, से यजीद ने दरबार में कही थी। वो क्या कह रहा था कि माज़ल्ला माज़ल्ला, कोई जो है न फरिश्ता आया न कोई वही आई,
ये बनी हाशिम का माज़ल्ला एक ढोंग था हुकूमत हासिल करने के लिए। अब इनके दिलों में क्या बात थी कि सरदारी अरब मिल जाएगी, इसी बहाने इनको सरदारी अरब मिल जाएगी। और तमाम जुल्म सितम इसी लिए थे कि ये उसको नबुवत की तरह या मनसब खिलाफत की तरह या मनसब विसायत की तरह या मनसब विलायत की तरह नहीं देख रहे थे, उसको हुकूमत की तरह देख रहे थे। ये बहुत अहम बात है जो मैं नौजवानों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इनका नज़रिया मुख्तलिफ था। अच्छा, सरदारी अरब इनको कहाँ मिल जाती, सरदारी अरब इनको कहाँ मिल जाती है? बाज़ हमारे यारान नुक्तदा ये कहते हैं कि अगर अली का हक़ था, माज़ल्ला माज़ल्ला इस तरह के जुमले इस्तेमाल करते हैं, तो अली ने तलवार क्यों नहीं उठाई? आप बताइए, इस तरह की बातें सुनने में आती है ना कि अगर अली का हक़ था तो अली ने तलवार क्यों नहीं उठाई। देखिए, मौला अली अलैहिस्सलाम को एक तो तलवार उठाने की ज़रूरत ही नहीं थी। अरे, जिसकी निगाहें ज़ुल्फ़िकार हो वो तलवार उठा के क्या करेगा? भाई, जितनी भी जंगें हुई तो वो बतसद्दुक़े मौला अली अलैहिस्सलाम ही, तो उनमें कामयाबी और कामरानी मिली। वरना तो बहुत से ऐसे लोग थे, बाज़ अफराद का शियार ये था कि वो जंग में पार्ट लेने आते थे, बहुत से हिस्सा लेने आते थे और बहुत से भाग लेने आते थे। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। तो ये सारा इसका पसमंजर है अजीज़ाने मुहतरम। तो वो ये चाहते थे कि हम रसूल की जितनी चीज़ें हैं, जुमला जो उनकी कैफियत हैं, उस सब पे कब्ज़ा कर लें। अब मौला अली अलैहिस्सलाम क्या तलवार उठाते? रसूल फरमा चुके थे कि या अली, आप किसी के पास न जाइएगा, आप किसी के पास न जाइएगा, इसलिए कि आपकी मिसाल काबे जैसी है। लोग काबे के पास आते हैं, काबा किसी के पास नहीं जाता। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब दो मिसरे याद आ गए सुन के, आपकी जहमत तमाम कर दूं कि खिलाफत की उसे क्या है जरूरत, खिलाफत की उसे क्या है जरूरत, खुदा बनने से जो इनकार कर दे। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले। तो बहरहाल ये हालात थे, सब ये चाहते थे कि हम किसी तरह इस खानदान के, इस घराने के जुमला जो मामलात हैं उस पर हावी हो जाएं। यही कैफियत थी अज़ीज़ाने मोहतरम। मगर देखिए, जुल्म के मुकाबले जो इब्तिदा में मैं बात कर रहा था, सब्र तहारत है, जुल्म नजासत है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने भी वो सब्र किया है। देखिए, एक तरफ ऐसी शजाअत और एक तरफ ऐसा सब्र कि गले में रस्सी बांधी जा रही है। मौला अली अलैहिस्सलाम के गले में रस्सी बांधी जा रही है। और देखिए, तारीख शहादत का दिन आज गुजर चुका है, मगर ये बात जहनों में रहे कि जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा का जनाजा पर्दे शब में उठा था। क्या क्या मुसीबतें थीं जो इस खानदान ने, इस घराने ने बर्दाश्त नहीं की हैं, उठाई नहीं है। जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा का हक गस्प कर लिया गया और उनको दरबार में जाना पड़ा। मरहूम मोहसिन नकवी फरमाते हैं कि इस कौम के रोने को यही बात बड़ी है, अरे जहरा भरे दरबार में हक मांग रही हैं। और जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा गईं तो किसी ने बैठने को नहीं कहा। देखिए, तो क्या दिल पे गुजरी होगी जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा के? कोई तसव्वुर कर सकता है कि रसूल की बेटी, और बेटी नहीं इकलौती बेटी, रसूल जिस घर पे रोजाना जाते थे ताजीम के लिए, पाए ताजीम जाते थे, उस बेटी को किसी ने बैठने के लिए नहीं पूछा, उनको दरबार में जाना पड़ा। देखिए, डूब मरने वाली बात है इस कौम के लिए। बड़ी बड़ी नाते पड़ती है कि हम रसूल के फिदाकार हैं और रसूल पे जान निछावर करते हैं, झूठ बोलते हैं वो। अगर रसूल पे जान निछावर करते और कहते हैं कि हम रसूल के लिए जान दे देंगे और रसूल पे, और रसूल के बाल भी हमारे लिए मोहतरम हैं, अरे बाल की इतनी फिक्र है, ज़रा आल का हाल जाना। कभी ज़माने ने महसूस किया कि आज कौन सी तारीख है?
रसूल के कुनबे के लिए कितनी सख्त मुसीबत की घड़ी है, नहीं महसूस किया जमाने वालों ने। देखिए उस दौर में क्या क्या मुसीबतें गुजरी जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा पर, के किसी दिन जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने किस कर्ब के आलम में कहा, किस मुसीबत के आलम में कहा कि सुब्बत अलैया, सुब्बत अलैया मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलैयाम, कि मुझ पर वो मुसीबत गुजरी है। ये तकरीबन मस्जिद छलक रही है, जाहिर हक है, इसलिए कि ये रोज़ शहादत है, बहुत बड़ा दिन है अज़ीज़ान मोहतरम, तीसरी जमादिल आखिर का जो दिन गुजरा है। और फिर मैं अर्ज कर दूं कि जनाब सैयदा का जनाजा इसी तरह अंधेरे में गया होगा। जरा आदमी चश्मे तसव्वुर में जरा ख्याल करे कि मौला अली अलैहिस्सलाम के दिल पे क्या बीती होगी, किस कैफियत में जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने ये शेर कहा होगा कि सुब्बत अलैया मसाइबुन, अरे मुझ पर ऐसी मुसीबतें गुजरी, मुझ पर ऐसी मुसीबतें पड़ी कि अगर दिन पे पड़ती तो मिस्र रात के तारीख हो जाते। देखिए आम तौर से लोगों के जहन में आता है कि बीबी की जब बात होती है कि आपका सीन बहुत ज्यादा होगा, कुल 18 बरस का सीन था और कमर खमीदा हो गई थी, इतने मसाइब उठाए थे, अल्लाह अकबर के कमर झुक गई थी। बीबी को इस बात का बड़ा दुख था कि बीबी को भरे दरबार में झुठलाया गया। आज हमारी आंखों में आंसुओं की फुरात जारी होती है जब हम ये बात सुनते हैं कि अल्लाह अकबर, बीबी का हक नहीं दिया गया और बीबी से गवाह तलब किए गए। सारे वाकयात अजीब और गरीब हैं, जब हम इन्हें तारीख की किताबों में पढ़ते हैं तो हमारा दिल पारा पारा हो जाता है। हाँ अजीज़ान मोहतरम, आज हमें रसूल खुदा को भी पुरसा देना है, आज मौलाए कायनात को भी पुरसा देना है, आज हमें इमाम हसन इमाम हुसैन को भी पुरसा देना है, ज़ैनब उम्मे कुलसूम को भी पुरसा देना है, और हमारे वक्त के इमाम को भी पुरसा देना है, इमाम ज़माना को भी पुरसा देना है, उनकी जद्दाए माजिदा को। कहाँ से क्या बात अर्ज की जाए, इसलिए कि वाकई दिल पारा पारा है। एक दिन मौलाए कायनात अपने घर में तशरीफ लाए और कहने लगे कि बीबी मदीने वालों ने आपको सलाम कहलवाया है और एक बात कही है कि आप या दिन को रोया करिए या रात को रोया करिए, कोई एक वक्त मुकर्रर कर ले। आप सोचिए कि उस बेटी के दिल पे क्या गुजरी होगी कि अजानों में बाबा का नाम लिया जा रहा है और एक लौती औलाद एक बेटी उसके साथ जमाना ये सलूक कर रहा है। फरमाने लगी कि अबुल हसन मदीने वालों से कह दीजिएगा कि उनकी नबी की बेटी अब उन्हें ज्यादा दिन ज़हमत नहीं देगी। का याली मेरे लिए एक घर बनवाइए, मेरे बाबा की कब्र के करीब एक घर बनाइए कि जिसमें मैं अपने बाबा को रो सकूं। लीजिए मौलाए कायनात ने एक हुजरा तामीर किया जिसका नाम बैतुल हुज्न रखा गया, यानी हुज्न का घर। अल्लाह अकबर, आज अपने बाबा की आजादार बेटी उठ गई। जरा तसव्वुर कीजिए कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बैतुल हुज्न में किस तरह अपने बाबा को याद कर करके रोती होंगी। देखिए मामूल ये था कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा सुबह के वक्त इमाम हसन को लेके, इमाम हुसैन को लेके और जनाब ज़ैनब उम्मे कुलसूम को लेके बैतुल हुज्न चली जाती थी और दिन में वापस आती थी, बच्चों को खाना खिलाती थी, बच्चों को पानी पिलाती थी, उसके बाद फिर अपने बाबा के मरकदे मुतहर पे आ जाती थी। एक दिन मौलाए कायनात घर में से कहीं जा रहे थे और जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा तशरीफ ला रही थी। अजीब वाकया आप सुनिएगा, बहुत रोएंगे इंशाल्लाह। आ रही थी तो एक मरतबा मौलाए कायनात कहने लगे कि ऐ बिनते पैगंबर, क्या बात है, आज आपके चेहरे पर मैं खुशी के आसार देख रहा हूं। कयाली मेरे बाबा ख्वाब में आए थे और मुझसे कह रहे थे कि जहरा तुम्हारी मुसीबतें अब खत्म होने वाली हैं। अल्लाह अकबर, पहली बार बाद रसूल
अली ने जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के चेहरे पर खुशी के आसार देखे थे। कहा या अली बैठ जाइए, मुझे चंद वसीयतें करना है। बस मजलिस अपने इख्तिताम के बेहद करीब हो गई। रो लीजिए अजीजा ने मोहतरम, इसलिए कि तीसरी जमादिल आखिर अब साल भर के बाद आएगी। मौला अली कहीं जा रहे थे, पलट आए। बच्चों को इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहा कि जाओ नाना के मज़ार की ज़ियारत करो। जनाब ज़ैनब उम्मे कुलसूम को कनीस के हवाले किया। कया अली मेरी चंद वसीयतें सुन लिए। कया अली मैं चाहती हूँ कि मुझे एक ताबूत में दफन किया जाए, लेकिन एक ताबूत मेरे घर से निकाला जाए, इसलिए कि मुझे पसंद नहीं है कि जनाजे की तरफ नामहरमों की निगाह पड़े, और फला फला मेरी मस्जिद में शरीक ना हो या अली, मैं नहीं चाहती कि वो मेरी मस्जिद में शरीक हो, और मेरा जनाजा पर्दाए शब में उठाइएगा। अजीब जुमला कहा कि या अली मुझसे अगर आपकी खिदमत में कोई कमी हो गई हो तो यही मुझे मुआफ कर दिए, रोजे कयामत उसका मुआखिजा ना करिएगा। अली की आंखों में आंसू आ गए। और अली मुझे भूल ना जाइएगा दफन करने के बाद, हो सके तो कभी कभी मेरी कब्र पे आइएगा। अल्लाह अकबर, क्या बीती होगी कल्ब मुर्तजा पर, ये तो मौला अली जाने। अली ने कहा कि बीबी आपने अपनी वसीयतें कर ली, अब मेरी वसीयतें भी सुन लीजिए। क्या फरमाइए या अली? कहा जब आप ब्याह के इस घर में आई थी तो अली बहुत मुफलिस था, मैं आपकी कोई खिदमत ना कर सका, मुझे माफ कर दीजिए, अपने बाबा से मेरी शिकायत ना कीजिएगा, और अपने बाबा को मेरा सलाम कहिएगा, कहिएगा कि आपकी उम्मत ने अली के साथ बहुत जुल्म किया। बस मजलिस अपने इख्तिताम के बहुत करीब आ गई। रो लिए आप, अब क्या कैफियत है? और कहा बीबी मैं आपकी कब्र पे आऊंगा, मगर एक शर्त है कि जब सलाम करूं तो अपने कानों से अली आपका जवाब सलाम सुने। ये बातें हो रही थी, इतने में किसी ने दरवाजा खटखटाया। अजीब रवायत है, सुनेंगे आप बहुत रोएंगे। किसी ने दरवाजा खटखटाया, कहा कौन है? देखा इमाम हसन है इमाम हुसैन है, आंखों में आंसू है। कहा बच्चों मैंने तो तुम्हें नाना की कब्र की जियारत के लिए भेजा था, क्या बात है? कहा अम्मा अरे जब हम नाना के मरकत के करीब आए, इब्राहिम खलीलुल्लाह की आवाज आई कि अम्मा फातिमा जहरा के यतीम आ रहे, तो क्या हमारी माँ इस दुनिया से सिधार गई है? अरे बच्चे माँ के लिपट गए। लीजिए वो वक्त करीब आया अजीजा ने मोहतरम, जलता हुआ दरवाजा जनाब सैयदा पे गिराया जा चुका था, जनाब मोहसिन की शहादत हो चुकी थी, बीबी बहुत अलील थी, अरे पहलू का दर्द शौहर से छिपा लिया था। वो वक्त आया कि एक दिन जनाब अस्मा बिनते उमैस से फरमाने लगी कि सुनो अस्मा मैं अपने हुजरे में जा रही हूँ अपने माबूद की आखिरी इताअत के लिए, जब तक तस्बीह और तहलील की आवाज आती रहे तब तक समझना कि मैं इस दुनिया में हूँ, और जब मैं इस मेरी आवाज खत्म हो जाए तो समझना कि सैयदा अपने माबूद हकीकी के पास चली गई। जनाब अस्मा बिनते उमैस रोने लगी। कहा सुनो जब हसन हुसैन आए तो मेरी शहादत की खबर उन्हें ना देना, बल्कि उनको पहले खाना खिला देना। गौर कर रहे हैं आप हसन और हुसैन का कितना ख्याल है? अरे काश जनाब सैयदा करबला में भी आ जाइए, अपने बच्चों की हालत जार को देखिए, हुसैन के बच्चों को तमाचे मारे जा रहे, कानों से गोशवारे छीने जा रहे। लीजिए अजीजा ने मोहतरम, एक मरतबा तस्बीह और तहलील की आवाज खत्म हुई, इधर हसन हुसैन आए, जनाब अस्मा ने हस्ब वसीयत अपने आंसुओं को पोंछा, फौरन दस्तरखान बिछा दिया, इमाम हसन इमाम हुसैन के आगे हाथों को जोड़ दिया, कहा शहजादों खाना नौश फरमा लिए। इमाम हुसैन ने जनाब अस्मा की तरफ देखा, फरमाने लगे कि ये आप क्या बात कर रही है, भला कभी ऐसा हुआ है कि हमने अम्मा के बगैर खाना खा लिया? अल्लाह अकबर। कुछ देर की गुफ्तगू हुई, जनाब अस्मा रोने लगी, अब सब्र ना हो सका, कहा शहजादों आपकी माँ इस दुनिया से जिदार चुकी है। लीजिए अली को इत्तला हुई, अली मस्जिद में थे,
किसी तरह अली को इत्तला हुई, मौलाए कायनात आए, जनाजा तैयार किया, बस दो जुमले मजलिस खत्म हुई। जनाजा तैयार हुआ, तारीख बताती है कि जैसे ही जनाजा तैयार हुआ सब दौड़ के अम्मा से लिपट गए, गोशे में तन्हाई में हुजरे के करीब मौला हुसैन है, गर्दन को झुकाए हुए अम्मा के पास नहीं आए। एक मरतबा मौलाए कायनात हुसैन के करीब आए, कहा मेरे लाल हुसैन क्या अम्मा से आखिरी मुलाकात ना करोगे? हुसैन ने जवाब दिया, कहा कि बाबा हम आखिरी मुलाकात तो करेंगे मगर उसी अंदाज में करेंगे कि जिस तरह अम्मा ने आदत डाली है। अम्मा बुलाती है तो हम जाते हैं, और अगर अम्मा हमें नहीं बुलाएंगी तो खुदा हाफिज। लीजिए तारीख बताती है कि बंदे कफन खुले, अरे जनाबे सैयदा के हाथ बरामद हुए, मेरे लाल हुसैन मेरी आगोश में आ जा। अरे हुसैन ने मुंह पे मुंह रख दिया, कहा अम्मा अरे आज हमने बुलाया, आज तुमने बुलाया तो हम आ गए अम्मा, कल जब मैदान करबला में हम बुलाएंगे, तीन दिन की प्यास होगी अम्मा, मैदान करबला में चली आना अम्मा। वाह हुसैना वाह गुरबता सयालमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यामुन क़लबी यनक़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़न बिक़ज़ाए व तस्लीमन लिअम्र।